राइट वाला थोड़ा छोटा आ रहा है, लेफ्ट वाला बड़ा है। ठीक है, देखो ऐसे करके पूरा क्लियर हो रहा है। ठीक है, राइट वाला छोटा है, लेफ्ट वाला बड़ा है। ठीक है, इस तरह भी करेंगे तो देखो राइट वाला छोटा है, लेफ्ट वाला बड़ा है। ठीक है, इसको हम लोग एडजस्टमेंट करेंगे। एंकल जो एंकल ऑफ फुट है इसको एडजस्ट कर रहे हैं। फिर छोड़ोगे, मुंह खोलो, मुंह खोलो, फिर छोड़ो,